हेलो फ्रेंड्स, आई एम राजीव एंड वेलकम टू MET। सो फ्रेंड्स, आज भी हम आपके सामने एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे हम एक रिस्पांस इंडिकेटर को, एक पर्टिकुलर रिस्पांस इंडिकेटर को दूसरे से अलग कर सकते हैं और कैसे ही हम एक ही टेस्ट के ज़रिए हम वो रिस्पांस इंडिकेटर कैसे है, सही है या गलत है और उसके वेयर कौन सा है वो हम आइडेंटिफाई कर सके। तो चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को पोर्ट्रेट मोड में देखिएगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर बहुत सारे वायर्स देख रहे हैं। जब हम प्रैक्टिकली काम करते हैं तब बहुत सारे RI से वायर्स आ जाते हैं हमारे डिटेक्टर्स पे, ठीक है। और बहुत सारी जगह से भी वायर्स आ जाते हैं हमारे डिटेक्टर्स पे। तो अब इस वक्त हम कैसे RI को ट्रेस करेंगे, कौन सा वायर RI का है वो हम कैसे ट्रेस करेंगे। तो इसके लिए हम मैक्सिमम जगह पे क्या करते हैं, हम RI की ओर से खोलते हैं, मतलब RI को खोल देते हैं और उसके बाद उसके अंदर जो वायर होता है उसको हम ट्विस्ट कर देते हैं एक साथ, ठीक है। अब फिर हम क्या करते हैं कि जो पोर्ट है हमारे जो मल्टीमीटर से हम उसका कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं दूसरी जगह पे, एक एक वायर को पकड़ते हैं ऐसे और हम मल्टीमीटर से टेस्ट करते हैं। लेकिन इससे हम RI का जो वायर है वो तो ढूंढ तो लेते हैं, RI को ट्रेस कर लेते हैं उस वायर को, लेकिन RI सही है या नहीं है इसका पता कैसे चलता है। तो आज हम उसी एक तरीका देखेंगे जैसे हम RI को ट्रेस भी कर सके और ढूंढ भी सके कि RI सही है या गलत है, ठीक है। तो RI एक्चुअली क्या है, यहाँ पर आप दो लीड देख रहे हैं, दो LED देख रहे हैं। एक्चुअली में है ये कि दो LED एक सर्किट के साथ सीरीज़ में अटैच किया गया है। तो यही हमारा RI है जो डिटेक्टर के साथ ऑलरेडी ब्लिंकिंग करते रहते हैं, ठीक है। तो इसको हम कैसे टेस्ट करेंगे। ये जो RI है, RI में जो LED मतलब लाइटिंग एमिटिंग डायोड, तो इसको हम कैसे टेस्ट करते हैं मल्टीमीटर में। मल्टीमीटर को ऑन करके उसको डायोड सेक्शन पे या फिर कंटिन्यूटी सेक्शन पे सेट कर दीजिए। उसके बाद देखिए इस तरीके से डायोड सेक्शन पे या फिर कंटिन्यूटी सेक्शन पे आपको सेट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद दो लीड जो है प्लस और माइनस, और RI में भी मतलब रिस्पांस इंडिकेटर में भी प्लस और माइनस रहता है। तो अब हम क्या करेंगे, जो दो लीड है हमारे प्लस माइनस यानी ब्लैक और रेड, इन दोनों को लेके RI के पीछे जहाँ पर प्लस और माइनस दिया हुआ है, जो RI का जो टर्मिनल है उस पे कनेक्ट करेंगे। अब देखिए जब हम प्रैक्टिकली कनेक्ट करते हैं ना, तब हमें क्या होता है कि इसको RI को खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उस जगह पे हमें क्या बहुत सारे वायर्स मिल जाते हैं जिसके कलर कोड भी होता है, जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं ब्लैक एंड रेड, मतलब प्लस और माइनस, ठीक है। तो इस जगह से हम क्या करेंगे, जब भी हम जो हमारे मल्टीमीटर के प्रोब है, मल्टीमीटर के लीड है, उसको जब भी हम प्लस और माइनस के RI के वायर के प्लस माइनस पे हम जब भी उसको अटैच करेंगे, जब भी इसको कनेक्ट करेंगे, तब क्या होगा देखिए यहाँ पर नॉर्मली देखिए ये जो RI है, RI ऐसे ही ब्लिंक करेगा, मतलब RI ऐसे ही ऑन हो जाएगा और यहाँ पर 1 शो करेगा। तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो RI है वो RI सही है और आपने RI का जो वायर है उसको भी आप ऐसे ट्रेस कर पाएंगे। लेकिन हाँ, ध्यान रखिएगा जब भी आप इसको डायोड सेक्शन पे ऐड करेंगे, मतलब डायोड सेक्शन पे आप मल्टीमीटर को रखेंगे, तब आपको जो प्लस और माइनस है वो ध्यान से रखना पड़ेगा, क्योंकि जो डायोड होता है ना, डायोड का एक ही ओर से करंट फ्लो होता है। मतलब आप एक ही ओर से देखेंगे तो एक ओर से आपको 1 नज़र आएगा, ठीक है, रीडिंग 1 आएगा, और दूसरी ओर से आपको कुछ और रीडिंग दिखाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम RI को टेस्ट कर सकते हैं और RI का वायर को भी ट्रेस कर सकते हैं। तो इसी तरीके से देखिए जैसे ही हम प्लस और माइनस पे इसको लगा रहे हैं तैसे ही ये RI ब्लिंक कर रहा है, मतलब RI ऑन हो रहा है। तो फ्रेंड्स, हम ऐसे ही RI को भी ट्रेस कर सकते हैं, RI सही है या नहीं ये भी देख सकते हैं, और उसके साथ साथ RI को वायर को भी हम ट्रेस कर सकते हैं। सो गाइस, ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा है, अगर आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा है, तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। और हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ, पास में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए हम सभी से फिर से मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।